चलो, मेरा सारा काम हो गया अब। मालिक, आप कहाँ हो? आप कहीं दिख नहीं रहे हैं। अरे बाप रे, कमल के नीचे चोर है। रुको, मैं तुमको मारने के लिए कुछ लेकर के आता हूं। मैं तुमको इतना मार मारूंगा, इतना मार मारूंगा, इतना मार मारूंगा कि अब तुम चोरी करना ही भूल जाओगे। देखता हूं कौन है इसके अंदर। अरे बाप रे, ये तो मालिक है। सॉरी मालिक, गलती हो गया। अब मैं जाता हूं। अरे, अब कौन है गेट पर? अरे बाप रे, चोर ले एक मुक्का। मालकिन, यह चोर नहीं मालिक है। अरे बाप रे, ये तुमको क्या हुआ? ऐसी हालत कैसे हुई तुम्हारी?